महाराष्ट्र में चुनाव दरमियान आपने जो दौरे चालू किए हैं और आप आज उत्तर नागपुर में ही हो, तो क्या बताओगे इसके बारे में? देखिए, ऐसा है कि महाराष्ट्र में कई क्षेत्रों में जाना है, लेकिन मैं विशेष रूप से अपील करने अभी आया हूँ कि नितिन राउत जी को जिताया जाए, इसलिए कि वो गरीबों की आवाज़ है, दलितों की आवाज़ है और हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि कांग्रेस जो राष्ट्रीय पार्टी है और राष्ट्रीय स्तर के वो नेता हैं, SC ST जो डिपार्टमेंट है उसके चेयरमैन हैं। तो आज वहाँ पर 2-3 सभाएं करेंगे। एक तो मुख्य सभा होगी, बाकी 2-3 नुक्कड़ सभाएं होंगी और अन्य जगहों पर भी हम बात पार्टी के लिए करने जाएंगे।